الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد عن عدي بن حاتم قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وفي عنقي صليب من ذهب فقال يا عدي اطرح هذا الوثن وسمعته يقرأ في سورة براء فقلت إنا لسنا نعبدهم قال أما إنهم لم يكونوا يعبدونهم ولكنهم كانوا إذا أحلوا لهم شيئا استحلوه وإذا حرموا عليهم شيئا حرموه فتلك عبادتهم حاضرين گرامی سلسلہ حدیث صحیحہ میں آج کی بہت اہم حدیث ہے، حدیث نمبر 3293 90 پر 3. اس کے علاوہ امام بخاری نے التاریخ میں، ترمذی نے اور طبرانی نے کبیر میں اس کو ذکر کیا ہے. علماء کی اندھی تقلید بھی شرک ہے، اس تعلق سے یہ حدیث ہے. راوی حدیث ہے حضرت عدی بن حاتم طائی. سب سے پہلے راوی کے بارے میں جانتے ہیں، کیونکہ اس حدیث میں کئی ایک مسائل ہیں. پہلی بات، عدی بن حاتم طائی، حاتم طائی بہت مشہور و معروف سخی گزرے ہیں، تقریباً لوگ جانتے ہیں، مسلمانوں میں بہت عام ہیں اور ان پر بہت سارے واقعات بھی ہیں، اور واقعی معنی میں وہ بہت سخی اور داتا انسان تھے. حاتم طائی، حاتم طائی کے بیٹے حضرت عدی، یہ لوگ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے قبل صحیح کرسچینٹی پہ تھے، یعنی عیسیٰ علیہ السلام کے صحیح دین پر یہ لوگ تھے. تو گویا کہ آخری نبی کے آنے سے پہلے صحیح مسلمان تھے، یہ لوگ شرک نہیں کرتے تھے، صحیح جو عیسائیت اس پہ باقی تھے یہ لوگ. تو حاتم طائی وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیوں میں سے نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیں. بلکہ نبی کا زمانہ حاتم طائی کو نہیں ملا، نبی کی بعثت یعنی نبی کے نبی بننے سے پہلے ہی حاتم طائی کا انتقال ہو گیا. البتہ ان کے بیٹے حضرت عدی کو نبی کا زمانہ ملا، لیکن شروع میں اس نے بڑی مخالفت کی، بڑی مخالفت کی، مسلمانوں کے ساتھ مخالفت کیے، جنگ کے لیے آمادہ ہوئے اور بہت زیادہ نفرت کرتے تھے نبی سے، مسلمانوں سے. ایک بار ایسا ہوا کہ حاتم طائی کی بہن اور عدی کی پھوپی، وہ کسی غزوے میں، کسی جنگ میں یا کسی اعتبار سے مسلمانوں کے ہاتھ پکڑی گئی، قیدی بنا کر لایا گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو بھائی، ان کے بھائی بڑے داتا اور سخی انسان تھے، اور ان کی بہن کو تم لونڈی بنا کر رکھو، یہ مناسب نہیں ہے، ان کو باعزت آزاد کر کے ان کے قبیلے میں چھوڑ کے آؤ. چند دنوں تر رہی ہیں، مسلمانوں کے حالات کو وہ دیکھی ہے، اس کے جو ہے معاینہ کی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحفے تحائف کے ساتھ باعزت طریقے سے ان کے قبیلے میں ان کو پہنچا کر آئے. پھوپی نے جا کر عدی سے کہا، حاتم طائی کی بہن نے جا کر اپنے بھتیجا ہے نا، بھتیجا سے کہا کہ تم جس سے اتنی دشمنی کر رہے ہو وہ لوگ اتنے برے نہیں ہیں. دیکھو آج یہی سب واقعات ہمیں دیکھنا ہے. آج ہر غیر مسلم ویسے نہیں ہے جیسے ہم سمجھ رہے ہیں، ان کو پتہ نہیں ہے. جب تک
हातिम ताई की बहन को पता नहीं था कि मुसलमान कैसे हैं, इस्लाम क्या है, दुश्मनी कर रहे थे। क्योंकि इंसान का ये नेचर है, अरबी ज़बान का एक जुमला है, प्रोवर्ब है, अन्नासु अअदाउ लिमा जाहिलू, लोगों को जिस बात का इल्म नहीं होता उसका वो दुश्मन होता है। इल्म आ जाए तो उसके बाद मुखालफत ख़त्म हो जाती है। सुमामा बिन असाल का वही मामला था, इतनी नफरत मुसलमानों से, कैदी बन के आ गए फिर भी नबी का चेहरा देखना गवारा नहीं, लेकिन मुसलमानों के साथ रहते हुए देखते हुए देखे कैसे लोग हैं, उसके बाद देखो एकदम चेंज। कहा कि इससे पहले सबसे नफरत खेज लोग अगर थे तो आप लोग थे, लेकिन आज सबसे महबूब लोग हैं आप। यही मामला हुआ हातिम ताई की बहन के साथ। उन्होंने जाकर भतीजा से कहा कि देखो भतीजा, बात ऐसी नहीं है। फिर उसके बाद उनके दिल में बात आई कि भाई जब अच्छे इंसान हैं, इंजील में हमने पढ़ा है, ये आने वाले थे और ये तो हमसे ही करीब है, हमें इस्लाम कबूल करना चाहिए, इतना बड़ा एहसान उन्होंने किया है और हम दुश्मनी कर रहे हैं। अरबी में कहा जाता है अल इंसान अब्दुल एहसान, इंसान एहसान का गुलाम होता है, किसी को एहसान करो तो गोया कि वो आपके बन जाएंगे। नबी ने एहसान किया गोया कि वो देखो हो गए नबी के। ऐसे ही मामला है सुमामा बिन उसाल के साथ हो। आपने इससे पहले भी देखा है कई वाकयात गुजरे इस सिलसिले में कि आपने हज़रत सफ़िया से जो निकाह किया है, गज़वाए बनू मुस्तलिक एक यहूदी कबीले के सरदार की बेटी थी, क्यों? दुश्मनी को ख़त्म करने के लिए। अगर सारी बातें कहने का मौका नहीं है तो आज हमें गैर मुस्लिमों तक इस्लाम का सही पैगाम पहुँचाना है, सबसे पहले वो हमारे अखलाक व किरदार को देखते हैं। गैर मुस्लिम पहले क्या देखते हैं भाई? कुरान पढ़ने आएंगे, दर्स सुनने आएंगे, मस्जिद में आएंगे, क्या पहले देखते हैं? पहले मुसलमानों को देखते हैं। इस्लाम तो किताबों में है, है ना? वो इस्लाम जो किताबों में है आप अपनी ज़िंदगी में लाओ तो वहाँ मुसलमान ऐसे होते हैं क्या? हाँ, तो उसके बाद देखो ये नफ़रत का माहौल ख़त्म होगा। उनको पता नहीं है और हमने उनको बताया नहीं, जिम्मेदार हम हैं। अदी बिन हातिम था उसके बाद आए नबी की खिदमत में, हम मुसलमान होना चाहते हैं, आपका बड़ा एहसान है। वहाँ से यह हदीस है, अदी कहते हैं अतैतु नबी, मैं नबी के पास आया, वफी उनुकी सलीब मिन दहब, मेरे गले में सोने का सलीब था, क्रॉस क्रिश्चियन लोग पहनते हैं, मेरे गले में सोने का, वो काफ़ी मालदार हैं, मालदार बाप का बेटा है, सोने का सलेब मेरे गले में था, इसी हालत में मैं नबी के पास आया। फ़क़ाल, नबी ने सबसे पहले देखो पहले शिर्क को ख़त्म करो उसके बाद अब दावत दो, ये पहले हैं, शिर्क पहले ख़त्म होना है। क्योंकि जहाँ पर बंजर सरजमीन है, घास फूस है, सब कुछ है, पत्थर है, वहाँ बीज डालोगे तो फ़ायदा होगा? पहले उसको साफ करना है, इसीलिए ला इलाह पहले शिर्क की नफ़ी करो। नबी ने सबसे पहले कहा अय अदी इत्रह हादल वसन, इस बुत को पहले फेंको। क्या कहा? बुत वसन, कहा कि इस बुत को पहले फेंको। अब आइए बुत किसको कहा जाता है, यहाँ हम कुछ बातें मालूम करते हैं। बुत अरबी जबान में उसको कहा जाता है अल्लाह को छोड़ के जिसकी इबादत हो वो बुत है। नबी ने लिसान नबूवत ने उस कबर को बुत कहा है जिस पर सजदा किया जाए, जिस पर इबादत हो, जिस पर नजराने पेश हो, चढ़ावे चढ़ाए जाएं, अल्लाह का हक जिसको दिया जाए, वहाँ सजदा हो, मन्नतें हो, मुरादें मांगी जाए। नबी ने अपनी कबर के बारे में खुद कहा अल्लाहुम्मा ला तजअल कबरी वसनई युअबद, अय अल्लाह तू मेरी कबर को वसन ना बना जिसकी इबादत होती है। हर वो चीज़ अल्लाह को छोड़ के जिसकी इबादत हो वो बुत है, वो बुत हैं। तो यहाँ पर कबर जिसकी इबादत हो वो बुत हैं, क्रॉस की वो लोग इबादत करते थे, नबी ने कहा ये बुत हैं, बुत हैं ये, अल्लाह को छोड़ के जिसकी भी इबादत करो वो बुत हैं। चाहे आप मुहर्रम का ताज़िया बनाओ, अपने हाथ से बनाए, बनाने के बाद उसी से सब कुछ किए, मन्नतें मांगे, मुरादें पूरी किए, सब कुछ किए, फिर उसके बाद गैरों की तरह ले जाके विसर्जन दे दिए, होता कि नहीं होता? हो बहु देखो
वो लोग जो करते हैं पूरे अपने हाथ से बनाए, बनाने के बाद फिर उसके बाद उन्हीं से मन्नतें मांगे, समाजत किए, सब कुछ किए, सब करने के बाद ले जाके अलसुर लेक में, लेक में देकर आ गए, है ना। यही मामला होता मुसलमानों का भी, पूरा किए उसी तरह से, हुबहू ही तरीका बनाते हैं, बनाने के बाद क्या करते हैं, नाचे गाए सब कुछ किए, उसके बाद किसी कोने में फेंक देते हैं। अल्लाह ने कुरान में फरमाया, अतअबुदूना मा तन्हितून, क्या तुम उसकी इबादत करते हो जिसको तुमने अपने हाथ से तराशा है, तुमने बनाया है भाई, वो खुद ठहर नहीं सकता, उसको सहारा देना पड़ता है, और उसी से जाके तुम सहारा मांग रहे हो, अजीब तमाशा है, तुमने उसको सहारा देके बनाया है, वो सहारे पे खड़ा है और अपने वजूद को नहीं बचा सकता है, और तुम जाके उससे मांग रहे हो, अजीब तमाशा है। मैंने कहा ना कि मुशरिक अकीदे के एतबार से बड़ा जाहिल होता है और बहुत ही कुन जहन होता है अकीदे के एतबार से मुशरिक। तो नबी ने कहा इस बुत को निकालो, तो ये बुत है। उसके बाद क्रॉस को उन्होंने फेंक दिया, फेंक देने के बाद इस्लाम कबूल किए, इस्लाम कबूल करने के बाद उन्होंने दूसरी बात कही जो आज के टॉपिक से ताल्लुक रखती है कि उलामा की अंधी तकलीद या किसी की भी अंधी तकलीद दीन के मामलात में ये शिर्क है। उसके बाद हजरत आदि ने कहा कि अल्लाह के रसूल मुझे इस बात पे ताज्जुब है कि आप लोग कुरान की एक आयत पढ़ते हो जिसमें हम यहूद व नसारा के ताल्लुक से ये कहा गया कि हमने अपने उलामा को रब बना लिया, इत्तखदु अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबा मिन दूनिल्लाह। सूरह तौबा की एक आयत है, सूरह तौबा का एक नाम है सूरह बरा, चूंकि बरा से शुरू होता है, बराअतुम मिनल्लाह, बरा से शुरू होता है। तो कहा कि सूरत में ये जो जुमला है, ये जो बात है, मुझे समझ में नहीं आई है। कहा कि समी तो यकरा फी सूरत बरा फकुल तो इन्ना लसना नअबुदुहुम, हम उनकी इबादत तो नहीं करते थे, हम उलामा की कहाँ इबादत करते थे, लेकिन कुरान कह रहा है कि तुमने अल्लाह को छोड़ के उनको रब बना लिया। अब प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुत्थी को सुलझाया, अच्छा बताओ जब तुम्हारे उलामा किसी हलाल चीज़ को हराम करते, तुम कभी तहकीक किए, आँख बंद करके अंधाधुन मानते कि नहीं मानते थे? हाँ मानते थे। और किसी हरा हलाल चीज़ को हराम कर दिए, हराम को हलाल कर दिए, तो तुमने आँख बंद करके उनकी ताबेदारी, उनकी तकलीद की कि नहीं की? हाँ की। तो कहा कि देखो यही तो फतिल का इबादत हो, हम ये उनकी इबादत है। क्यों? शरीयत में हलाल और हराम करने का इख्तियार किसको है? अल्लाह को, रसूल को भी नहीं है, नबी को भी इख्तियार नहीं है। क्यों? सूरह तहरीम उठाइए, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अपने लिए शहद को हराम करार दिया, सारी उम्मती के लिए नहीं। एक वाकया हुआ और नबी ने कहा कि आज के बाद से मैं शहद को अपने लिए हराम करता हूँ, अर्श से आवाज़ आ गई, लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, ऐ नबी आप कौन होते हो उस चीज़ को हराम करने वाले जिसको अल्लाह ने हलाल किया आपके लिए? अल्लाह अकबर। नबी को भी इख्तियार नहीं है। अमीर शरीयत कौन होता है? अल्लाह। अमीर शरीयत अल्लाह है, याद रखो। इस लकब के बारे में भी हमें सोचना चाहिए, अल्लाह जो है नेक हिदायत दे। याद रखिए अल्लाह को ही ये इख्तियार हैं और अल्लाह की तरफ से नबी को यह अख्तियार था हलाल को हराम बनाए, हराम को हलाल बनाए। जब तक अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म ना हो नबी भी नहीं कर सकते थे। तो अब ये जो अल्लाह ने को हलाल किया, अपने हलाल समझा, अल्लाह की ताबेदारी है, उसमें इबादत है, सवाब है, हाँ अल्लाह ने एक चीज़ को ज़रूरी करार दिया, नमाज आप आ रहे हैं इबादत है, शराब को हराम करार दिया आप छोड़ दिए, वो भी आपको सवाब मिलेगा। लेकिन वही इख्तियार अगर आपने किसी गैरुल्लाह को दे दिया तो शिर्क हुआ कि नहीं हुआ? इसी को शिर्क कहा जाता। इब्ने कसीर ने इन आयतों की तफसीर में इसी हदीस को जिक्र करके सराहत के साथ कहा कि अंधी तकलीद शिर्क है, अंधी तकलीद शिर्क है। और यहां पर ज़िमनन एक बात मैं कह देता हूं कि देखिए एक मजलिस की तीन तलाक, तलाक तलाक तलाक, कुरान और हदीस के एतबार से एक ही तलाक है, बीवी हराम नहीं हुई है,
मौलवी मुफ्ती लोग इसको हराम कर रहे हैं, आप अगर अंधाधुन उसको मान रहे हो, बताओ ये तकलीद शिर्क में नहीं आएगी? हलाल को हराम कर रहे हैं भाई, और जो हराम नहीं है, जो हराम नहीं है हलाल है, उसको अपने हराम कर दिया। बीवी अभी भी हलाल है उसके लिए, लेकिन तुमने उसको हराम कर दिया, और फिर हलाला करके जो हराम चीज है उसको तुमने हलाल कर दिया। शरीयत में दूर दूर तक जिसका कोई तसव्वुर नहीं है, और गैर भी कहता है कि इस मसले में जिसके पास सही दलील है वाकई बात करें। और आज देखो सारे मुफ्तियान अपने भरम बचाने में है, किसी को बस की बात नहीं है कि जाकर अपने भरम बचाएं और जाके कुरान और हदीस से साबित करके दिखाएं कि एक मजलिस की तीन तलाक है। नहीं है, ये गैर का जवाब देना नहीं हो रहा है, फिर भी आज तक फतवा यही है, इतना सब होने के बावजूद भी फतवा यही है। ऐसे आपको बेशुमार वाकयात मिल जाएंगे, बेशुमार मसाइल मिल जाएंगे जो कि हलाल को उन्होंने हराम कर दिया। कुछ वाकयात ऐसे हैं, मैं मुनासिब नहीं समझ रहा उनके ओपन इसमें बयान करना, कुछ मसाइल ऐसे भी हैं, इसलिए हमें इस सिलसिले में सोचना चाहिए। आखिरी बात हमारे लिए है कि हम क्या करते हैं, कलिमत हक्किन उरीदा बिहल बातिल, हजरत अली का मशहूर जुमला था कि हक बात है, बातिल इस्तदलाल किया जाता था। अब हम में से भी कुछ लोग क्या हैं, अगर कुछ बात कहा जाए तो क्या जी फला आलिम की तकलीद करते हो, हाँ उनकी बात मानना ये तकलीद है। तकलीद किसको कहते हैं, कबूलु कौलिल गैर बिला दलील, बगैर दलील के कोई बात कह रहा है वो तकलीद है, उसकी बात मान लेना अंधाधुन। मैं आपको दलील के साथ एक मसला बता रहा हूं, वो मेरी बात नहीं, मेरा मसला नहीं, शरीयत की बात, शरीयत का मसला मैंने आप तक फॉरवर्ड कर दिया, आप तक डिलीवरी कर दी मैंने, हाँ इसको मानना, इसको तकलीद नहीं बोलते हैं। ये आज हम लोगों के हमारे आवाम में कुछ गलत फहमियाँ, कुछ लोगों के पास कुछ एक्सट्रीमिस्ट इतनी ज़्यादा आ गई है, अब कहते हैं कि भाई क्या तुम शेख अल्बानी की तकलीद करते हो, शेख बिन बाज की तकलीद करते हो, तुम तो शेख इस्लाम इब्ने तैमिया की तकलीद करते हो, मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब की तकलीद करते हो, उनका मसला पेश करते हो, क्या उनकी तकलीद नहीं है ये? इसको तकलीद नहीं बोलते, इसको तहकीक बोलते हैं। तहकीक अलग है, तहकीक दलील के साथ दलील देते हैं, इस्तदलाल करते हैं, उसके बाद मसला पेश करते हैं, इसको बोलते हैं तहकीक। और बगैर दलील के ये करना जी, कई को करना, वो सब पूछना नहीं जी, हमने बोल दिया नहीं मान लो, हाँ ये तकलीद है, ये तकलीद है, इसको शिर्क कहा जाता है। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको तकलीद से बचाए, शिर्क से बचाए, तहकीक के तौफीक अता फरमाए। आमीन। सुभानकल्लाह व हमदिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सल्लल्लाहु नबीना मुहम्मद।